वेलकम आप लोगों को मेरे यूट्यूब चैनल डिवाइन सोल पर। आज मैं देखूंगी यूनिवर्स आपको क्या कहना चाहते हैं, क्या आपके लिए आ रही है न्यूज़, आपको क्या मिलने वाला है मैं देखूंगी। जितने आपसे होती हो आपकी, जो नहीं होते औरों के लिए होगा। जो साइन आएगी वो मैं बोलूँगी। आज आपके लिए कह रहा है 6 ऑफ कप, 8 ऑफ पेंटिकल, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, 5 ऑफ पेंटिकल, 10 ऑफ सोर्ड्स, 3 ऑफ पेंटिकल। ऐसा हो सकता है आपके साथ आज आप बहुत दर्द में हो, शायद बहुत पेन में हो, इसलिए कि शायद आप किसी से लाभ करते थे और आपको नहीं पता था कि आपके पर्सन की लाइफ में कोई और भी है, तो आपको ये पता चलेगी और इसलिए आपको पेन होगा, दर्द होगा, या आपके साथ ये हो चुका होगा पास्ट में। तो आप उस सिचुएशन को छोड़ कर जा सकते हो, आप छोड़ पाओगी, आप उस सिचुएशन से मूव ऑन कर पाओगी। और उसके बाद आप ना बहुत एक क्वीन की तरह होगी, जो सब जानते हैं। आप एजुकेटेड भी हो और इंडिपेंडेंस भी हो और आपके पास सब कुछ है जो आप चाहते हो। आप माँ भी हो सकते हो और आपकी इस सक्सेस से शायद कोई आपसे जलता है, कोई नेगेटिविटी आपको देती है। आपका नेबर हो सकती है, आपकी घर में कोई हो सकती है, रिश्तेदार भी हो सकती है घर, और ऐसा, और आपकी लवर भी हो सकती है कि आपकी सक्सेस से वो जलते हैं। और क्योंकि आप बहुत खूबसूरत हो और बहुत क्या आप बहुत आप बहुत लोगों को हेल्प करते हो, आप बहुत लोगों को प्यार कर भी करते हो। आप अपने लिए इंडिपेंडेंस होने के लिए आपने शायद बहुत मेहनत करोगी या करते हो। आप अपने इनकम बढ़ाने के लिए भी आप शायद काम कर रहे हो और वहाँ आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। और आपको कोई अच्छी न्यूज़ मिलेगी, कोई आपके घर में आ सकती है, कहीं आप जा सकते हो घूमने, किसी से आपकी मुलाकात हो सकती है, आपके फ्रेंड भी हो सकते हैं जो जिसे आप बरसों नहीं मिले, अचानक मिल सकते हो। और आपको शायद किसी ने आपको गिफ्ट भी दे और कोई आपको पैसा भी आपको मिल सकता है अगर आप कहीं रख कर भूल गए हो, तो ऐसा हो सकते हैं। और मैं देखती हूँ आपके लिए आज यूनिवर्स गाइडेंस क्या देना चाहती है। एक ही दिया है, डी स्टार है, तो बैलेंस बना पाओगे अपनी लाइफ की सिचुएशन से, प्लेजर मिलेगी आपको, स्पिरिचुअल लाभ होगी, होप बढ़ेगी, फेथ होगा, प्रोपेस मिलेगी आपको और रिन्यूअल होगी आपकी अगर आप चाहते हो तो। देखती हूँ मैं आपके हस्बैंड हो या वाइफ हो या आपकी लवर हो, एक्स हो, वो आपको क्या कहना चाहते हैं, आपके लिए क्या फील करते हैं। आई एम हैप्पी एंड सक्सेसफुल नाउ। नाइस।
एम एक्सपेक्टिंग दी रियलिटी विथ करेज, बहुत अच्छी गाइड है। आई वॉन्ट टू रीस्टार्ट माई लाइफ विदाउट यू, ये तो बहुत अच्छी गाइड है आपके लिए। तो आज की रीडिंग मेरी यही थी। मेरी रीडिंग आपसे कितनी रिजनेबल हुई कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस भी करना। अभी मैं रखती हूँ। थैंक यू।